हेलो दोस्तों, आप सभी का इस बेसिक मेडिकल नॉलेज चैनल में स्वागत है। अगर दोस्तों चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज हम बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं। जानेंगे आज कफ सिरप के बारे में। कितने प्रकार के कफ सिरप होते हैं और किस प्रकार की खांसी में कौन सी सिरप लेना चाहिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं। टाइप ऑफ कफ, खांसी के प्रकार। खांसी कितने प्रकार के होते हैं। खांसी, एक खांसी होता है सूखी खांसी जिसको हम कहते हैं ड्राई कफ। एक खांसी होता है वेट कफ, गीली खांसी, जिसमें बलगम बाहर आती है, बलगम हमेशा बनते रहता है, उसे हम गीली खांसी कहते हैं। जिसमें कि कफ नहीं निकलता है, उसे हम ड्राई कफ कहते हैं, सूखी खांसी कहते हैं। इसका होने का कारण क्या है, कॉजेशन क्या है। सूखी खांसी और गीली खांसी होने का मेन कॉजेशन जो है, पहला है एलर्जी। अगर किसी को डस्ट से एलर्जी है, किसी को लोहे से एलर्जी है, किसी को एलर्जी बहुत प्रकार की होती है, किसी भी चीज़ का किसी को एलर्जी हो सकता है, तो इससे सूखी खांसी होता है। पॉल्यूशन, अभी जो इन्वायरमेंट में जितने भी गाड़ी मोटर ये सब उछलते हैं, उसके कारण जितने पॉल्यूशन फैलते हैं, इसके कारण से भी खांसी हो सकता है। ड्राइनेस ऑफ ट्रेकिया, गले का अगर सूखापन हो जाता है गले में, तो उससे सूखी खांसी हो जाती है। थ्रोट इरिटेशन, अगर गले में इरिटेशन या इचिंग होता है तो उससे भी सूखी खांसी हो सकता है। या बैक्टीरियल इन्फेक्शन अगर हो गया है तो उससे भी सूखी खांसी हो सकता है। वायरल इन्फेक्शन से भी सूखी खांसी हो सकता है। अस्थमा, जिसको दमा की बीमारी है, दम फूलता है, तो उसे भी सूखी खांसी हो सकता है। इसके सूखी खांसी में यूज होने वाले कफ सिरप के बारे में चर्चा करेंगे हम लोग। तो जितने भी सूखी खांसी है जिसमें कफ बाहर नहीं निकलता है, उसमें डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन प्लस फिनाइल नेफ्रिन प्लस क्लोरोफेनिरामिन, ये 3 कॉम्पोजिशन जिस सिरप में मिला होता है, वो सिरप ड्राई कफ के लिए बहुत अच्छा सिरप माना जाता है, क्योंकि एक प्रकार का कफ सप्रेजेंट सिरप है। और इसमें जो फिनाइल नेफ्रिन है, ये एक डिकॉन्जेस्टेड, मतलब हमारे जो गले की नली है उसको फैलाने का काम करता है, जिससे कि खांसी कम हो जाता है। क्लोरोफेनिरामिन इज ए एंटीहिस्टामिन यूज्ड टू रिलीव सिम्टम्स ऑफ एलर्जी, मतलब ये एलर्जी को कम करता है। है फीवर एंड द कॉमन कोल्ड, दीज सिम्टम्स include rash, watery eyes, itchy eyes, nose, throat, skin, cough, runny nose and sneezing। मतलब आपको अगर सर्दी खांसी हल्का फीवर भी है तो क्लोरोफेनिरामिन जो है उसमें कम करता है। ये एक प्रकार का एंटी एलर्जिक दवाई है क्लोरोफेनिरामिन, जो कि डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन के साथ में आती है। तो इससे ड्राई कफ, सूखी खांसी में तुरंत राहत मिलता है। आगे दोस्तों बात करेंगे ड्राई कफ में यूज होने वाले सिरप के नाम के बारे में, जो ब्रांडेड है। कोविस्टार डीएक्स ये बहुत बढ़िया सिरप आती है, मैनकाइंड फार्मा का है। आस्थाकाइन डीएक्स है, ये भी मैनकाइंड फार्मा का है। एक है एम्ब्रोडिल डी भी आता है, एम्ब्रोडिल एलेक्स भी आता है। ये एरिस्टो लेबोरेटरी बनाती है, ये भी बहुत बढ़िया दवाई होता है। एलेक्स ये भी बहुत अच्छी ड्राई कफ की सिरप है। फेंसिडिल डीएक्स ये भी बहुत अच्छी दवाई है, ये भी सूखी खांसी में काम आता है। तो दोस्तों ये चारों में से, पांचों में से कोई भी सिरप आप जो है ट्राई कर सकते हैं सूखी खांसी होने पर।
आगे बात करते हैं दोस्तों वेट कफ, गीली खांसी के बारे में, जिसमें बलगम बाहर निकलती है। इसका कॉजेशन के बारे में बात करते हैं। जब मौसम चेंज होता है तब गीली खांसी अधिक होता है। इसका बहुत सारा कारण है, जैसे कोल्ड, ठंडी के मौसम में फ्लू अगर फैल रहा है तो उसमें ये जो है गीली खांसी हो जाएगा। वायरल इन्फेक्शन होगा तो उसमें गीली खांसी होता है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन में होता है। ब्रोंकाइटिस अगर हो गया है तो उसमें होता है। अगर गले में सूजन हो गया है तो उसके कारण से होता है। अगर निमोनिया हो गया है तो उसमें भी गीली खांसी होता है। अगर COPD की बीमारी है तो उसमें भी कोरोनरी ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज में भी गीली खांसी हो सकता है। तो ये सब का कारण है गीली खांसी होने का। तो इसका ट्रीटमेंट जानते हैं वेट सिरप में या गीली खांसी में यूज होने वाले सिरप के बारे में। इसमें मेन रूप से लिवोसल्ब्यूटामॉल प्लस एम्ब्रोक्सोल प्लस गैपाहेंसिन यूज में आता है। लिवोसल्ब्यूटामॉल का यूज जो है दोस्तों, लिवोसल्ब्यूटामॉल इज ए ब्रोंकोडायलेटर। इट वर्क्स बाय रिलैक्सिंग द मसल्स इन द एयरवे टू वेडेंस एयरवे। इसका मतलब है लिवोसल्ब्यूटामॉल जो काम करता है, हमारा जो ब्रोंकियल स्टेट्स है उसको डायलेट करता है, मतलब फैला जाता है, जिससे कि खांसी कम हो जाता है। और ये गले की जो मसल्स है इसको रिलैक्स करने का काम करता है, इसलिए इसका यूज गीली खांसी में होता है। एम्ब्रोक्सोल इज ए म्यूकोलाइटिक व्हिच थिन्स द लॉजेंस ऑफ म्यूकस फ्लेगमस मेकिंग इट ईजियर टू कफ आउट। और एम्ब्रोक्सोल जो है इसका काम है कफ को बाहर निकालना। गैफानेंसिन इज एक्सपेरेंट विथ डिक्रीज द स्टिकनेस ऑफ म्यूकस एंड हेल्प इट रिमूवल फ्रॉम द एयरवे। इसका काम है गैफानेंसिन का, जितने भी कफ अंदर है उसे बाहर निकालने का काम करता है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत हेल्पफुल होगा। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।